एवरीवन, आज की वीडियो में दीदी ने एक प्रोजेक्ट बनाया है, जो स्कूल के लिए प्रोजेक्ट बनाया है। दीदी जरा बताओगी ये क्या बनाया है? हाँ, यहाँ पे हमने पानी की मोटर लगाई है। इसमें ये सोलर पैनल लगाया है। अच्छा। और ये चार्जेबल बैटरी है। सोलर पैनल से एनर्जी चार्जेबल इस बैटरी में जाएगी। यहाँ से पानी की मोटर यहाँ पे है, ये चलेगी और पानी ऊपर टैंक में भरेगा। पानी किधर है? अभी पानी डालेंगे। पानी ऊपर यहाँ टैंक में भरेगा। अच्छा। अब जब पानी यहाँ तक पहुँच जाएगा अरे तब यार, ये अलार्म बजेगा और फिर अलार्म को बंद करना होगा, फिर मोटर बंद करनी है। अच्छा, चलो पानी भरे। तो फिर भर दो नीला पानी। अब हम इसमें पानी भरते हैं। जो वो कैसे इधर आएंगे गाइस? ये इसमें पानी में कलर इसलिए मिलाया है ताकि ये दिखाई दे जब ऊपर जाए। ऑन करो। ये देखिए ऊपर जा रहा है। अब ये यहाँ भर रहा है। वाओ, पानी है। अब जैसे ये पानी यहाँ तार में टच होगा तब ये बजर बजेगा। पानी खत्म हो गया। पानी खत्म हो गया। पानी खत्म हो गया। टैंक में और पानी लगा। पानी और चीज़ें। हाँ, तुमने वो ज़्यादा कर दिया ना। बच बच। ये देखिए यहाँ पे तार पे पानी टच हो रहा है, बजर बज रहा है। ये अब इसे बंद करेंगे, ओवरफ्लो इसे ना हो बंद जाए करते ताकि। हैं। अब हम इसे बंद कर देंगे ताकि पानी ओवरफ्लो ना हो। तो ये वाटर इंडिकेटर है और इसमें सोलर एनर्जी का यूज करके ये पानी की मोटर चल रही है। इससे क्या फायदा होगा? इससे अब एनर्जी भी बचेगी, इलेक्ट्रिसिटी, क्योंकि ये सोलर एनर्जी का यूज कर रहा है। और पानी भी वेस्ट नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे अलार्म है, तो पानी बंद कर देंगे। तो आपने इसमें किस किस चीज का यूज किया है? इसमें हमने सोलर पैनल चार्जेबल है, बैटरी, चार्जेबल एक बैटरी है, बजर। वायर्स हैं, स्विच है, एक बजर है, पानी की मोटर है और एक पाइप है। तो आपने ये जोड़े कैसे हैं वायर? वायर सोल्डिंग करी है। सोल्डिंग करिए। सोल्डिंग क्या होती है? सोल्डिंग मतलब किसी चीज को अच्छे से परमानेंटली चिपकाना। अच्छा, किस चीज से चिपकाया है? एल्यूमिनियम वायर से। एल्यूमिनियम वायर को पिघला के यहाँ पे लगाते हैं तो वो चिपक जाता है। तो किस चीज से पिघलाया आपने वायर को? सोल्ड से। सोल्डिंग वो मशीन होती है। अच्छा, आयरन, सोल्डिंग आयरन। सोल्डिंग आयरन। सोल्डिंग आयरन से। अच्छा, तो आपने अपने आप किया है? नहीं, पापा किसने ने हेल्प करी? पापा ने हेल्प करी है। अच्छा, ठीक है। तो अर्णव, आपको समझ में आया? और कैसा है? तो ये यूजफुल है? हाँ, यूजफुल है जनरल लाइफ में। तो आपको ये आइडिया आया कहाँ से कि ये बनाना चाहिए? क्यों आया? क्योंकि हमारी छत में पानी गिरता रहता है। हाँ। हमारी छत में अलार्म सिस्टम नहीं है, तो हमने सोचा कुछ ना कुछ ऐसा नया किया जाए, है ना। और कभी लाइट नहीं रहती है, लाइट नहीं मोटर रहती है तो जब मोटर नहीं चला पाते, तो सोलर हाँ। एनर्जी की यूज कर रहे हैं। तो हाँ, yes. सबसे पहले प्रोजेक्ट में सबसे पहले होता है क्वेश्चन, प्रॉब्लम क्वेश्चन। ठीक है, प्रॉब्लम के लिए हमने क्या सॉल्यूशन ढूंढा? अर्णव, ठीक है, तो पहले होता है प्रॉब्लम क्वेश्चन। सबसे पहले आपको वो पता होना चाहिए। तो अर्णव को समझ में आया है कुछ? वायर को जोड़ने के लिए कैसे पता चला कहाँ से कहाँ जोड़ना है? ये मेरे को तो बड़े कॉम्प्लिकेटेड लग रहे हैं। कैसे जोड़ा आपने? इसके लिए कोई डायग्राम बनाया था? नहीं, डायग्राम नहीं बनाया था, ऐसे ही जोड़ते चले गए। बताइए कैसे कैसे जोड़ा है। सबसे पहले सोलर पैनल के 2 पॉइंट्स है, एक प्लस है एक माइनस है। हाँ, उसको सेल के पॉइंट्स पे कनेक्ट किया है। ठीक है, जो प्लस वाला है उसमें माइनस पे कनेक्ट किया है। ठीक है, अब यहाँ से इसको सबसे पहले तो मोटर पे कनेक्ट किया है। ओके, मोटर से स्विच पे कनेक्ट किया है। ठीक है, तो ये एक सर्किट पूरा हो गया तो मोटर स्विच चल से रही है। वापस। हाँ, स्विच से वापस यहाँ सेल पे आया है। ठीक है, तो एक सर्किट पूरा हो गया तो मोटर चल रही है। ठीक। अब जो ठीक है। दूसरा सर्किट है उसमें पहले हमने यहाँ से सेल से कनेक्ट करके स्विच पे करा है, फिर स्विच से एक बजर है उस पे करा है, फिर बजर से जाके हमने यहाँ पे वाटर में इस वायर को छोड़ दिया है। ठीक है। तो सर्किट, जैसे पानी में करंट फ्लो हुआ तो एक सर्किट जनरेट हो गया, है ना। और दूसरा अगर वायर पानी यहाँ तक पहुँचेगा तो ये तो यहाँ हो जाएगा। करंट फ्लो होगा तो बजर बजेगा, सर्किट पूरा होगा। बंद। थैंक यू। थैंक यू।
थैंक यू।